भाई रात के 10:30 बज रहे हैं। अचानक कल्लू की तबीयत इतनी बेकार हो गई कि इसको हमने ड्रिप लगानी पड़ी। ये होती है भाई, जो बोलते हैं ना कि कुत्ते आप फ्री में दे दो, बच्चे फ्री में दे दो। भाई एक एक दिन यदि आप पूरी रात जाग के देख लोगे ना, उस दिन आपको पता पड़ जाएगी कि ये कितने महंगे, जो बोलते हो ना आपके महंगे आप बेच रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो, तो भाई पता पड़ जाएगी आपको। ठीक है, कि कितनी मेहनत लगती है, कितना क्या लगता है। ऐसे नहीं पढ़ते हैं कुत्ते की, आप ये सोच लो कि ये रोटियों पे पड़ते हैं या ये बस इनको बस खिला दिया, ये है भाई, पूरी पूरी रात जागना पड़ता है। धन्यवाद भाई।